सीट पर बैठ जाए। सभी बच्चों से मेरा अनुरोध है कि वो अपने अपने सीट पर बैठ जाए। कुछ ही समय में अब मेरा प्रोग्राम स्टार्ट होने वाला है। सभी बच्चे अपने अपने सीट पर बैठ जाएं। और सभी आदरणीय अभिभावक जो भी अभिभावक उपस्थित हुए हैं वो भी अपना स्थान ग्रहण कर लेंगे। जो भी अभिभावक आए हुए हैं सभी अपना स्थान ग्रहण कर लेंगे।